Students, good morning. Welcome to ABN Online Classes. Myself Sandeep Kumar, your computer teacher. Let's start today's computer science class. In last class study, student, we have studied about computer system. In this chapter, we have started from the computer system. First one, we have studied introduction. After that, we have studied CPU, central processing unit. Central processing unit contain two types of units, arithmetic and logical unit. Arithmetic unit perform arithmetical operation, logical unit perform logical operation. After this, we have studied CPU's main function, that is ALU, CU. ALU is arithmetic and logical unit that perform arithmetic and logical function. Next is CU, that is control unit, that control the total functioning of computer system, including input, processing, and output. After that, we have studied input devices. Input devices are used to give the input to computer system, and it convert the analog signal into digital and form digital as 0-1 format. Example of input devices are keyboard, mouse, scanner, touch screen. Next, we have studied output devices. Output devices are used to show the output on the screen, on paper, in physical format. In physical format, we use printer. There are three types of printer, that is inkjet, laserjet, and dot matrix printer. And now we are also using 3D printers to print the 3D design. Next, we have studied the evolution of computer system, that means generation of computer system. So first we have studied the block diagram of computer system, that is input, CPU, memory, and output. After that, we have studied the different types of generation of computer system. Okay, and after that, we have studied next topic, that is the memory of computer system, that is single 0-1 represent the bit, combination of 2-bit is known as nibble, and combination of 2 nibbles is known as bit, byte. फिर हमने वो स्टडी किया था किलोबाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट, टेराबाइट, पेंटाबाइट, एक्सटाबाइट, जेटाबाइट एंड यूटाबाइट. ओके, तो दीज आर द मेमोरी ऑफ कंप्यूटर सिस्टम. नाउ नेक्स्ट हम स्टडी, आफ्टर दैट वी स्टडी टाइप्स ऑफ मेमोरी. तो हम यहाँ से स्टार्ट अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं. इन कंप्यूटर सिस्टम देर आर टू टाइप्स ऑफ मेमोरी. फर्स्ट वन इज प्राइमरी मेमोरी एंड सेकेंडरी मेमोरी. तो फर्स्ट वी स्टडी प्राइमरी मेमोरी. प्राइमरी मेमोरी इज इनिशियल कंपोनेंट ऑफ कंप्यूटर सिस्टम. प्रोग्राम एंड डेटा आर लोडेड इन प्राइमरी मेमोरी बिफोर प्रोसेसिंग. क्या होता है कि जो भी हमारा प्रोग्राम स्टार्ट होता है या जो भी हम लोग काम अपना वर्क स्टार्ट करते हैं, वो अगर काम अपना सबसे पहले हमारी प्राइमरी मेमोरी में लोड होता है. उसके बाद में वो सारे डाटा हमारे क्या होते हैं, प्रोसेसिंग में, प्रोसेसर के द्वारा फेच किए जाते हैं. फेच करने के बाद में उनके रिजल्ट को प्राइमरी मेमोरी में ट्रांसफर कर दिया जाता है. तो प्राइमरी मेमोरी इज एन इनिशियल कंपोनेंट ऑफ कंप्यूटर सिस्टम. प्रोग्राम एंड डेटा लोडेड इन टू द प्राइमरी मेमोरी बिफोर प्रोसेसिंग. यानी जो भी प्रोग्राम होगा जिसको हम प्रोसेस करना चाहते हैं, जो भी वर्क परफॉर्म करना चाहते हैं, सबसे पहले वो प्राइमरी मेमोरी लोड होगा. उसके बाद में सीपीयू के द्वारा उसको फेस करके और उस पर ऑपरेशन परफॉर्म किया जाता है. तो प्राइमरी मेमोरी आर टू टाइप्स. फर्स्ट वन इज द रैम एंड रॉम. ओके, तो वी स्टडी इन डिटेल. फर्स्ट वन स्टडी रैम. रैम इज वोलेटाइल. इट मीन्स RAM is volatile. As long as the power is supplied to the computer, it retains the data. It यानी क्या होता है, RAM volatile memory होती है. volatile का meaning होता है एक ऐसी memory जिसमें data होते हैं वो limited time period के लिए store होते हैं. After limited, जैसे आपका computer shut down हो गया या power off हो गया, तो आपके data क्या हो जाएंगे, वहां से delete हो जाएंगे. ये होती है RAM. Okay. All the contents of RAM are wiped out. It is used to store data temporarily while the computer is working. जब तक आपका system working condition में रहेगा, तब तक ये क्या करेगा? Data को काम, data store रखेगा. जैसे आपका computer shut down, इसमें से data automatically erase हो जाते हैं. Second, हम लोगों ने study किया था ROM. That is non-volatile memory. Means it retains the data as long as computer, as long as user want. यानी इसमें क्या होंगे? Data permanently store होंगे जब तक user उनको delete नहीं करेगा. और इसमें डेटा आते हैं वो ऑटोमेटिकली डिलीट नहीं होते, इसलिए हम इसको बोलते हैं नॉन वोलेटाइल मेमोरी. ओके, उसके बाद में हम लोग नेक्स्ट स्टडी किया था, हम लोगों ने नेक्स्ट स्टडी करते हैं एसए मेमोरी. रैम इज फास्टर देन द सेकेंडरी स्टोरेज बट नॉट फास्ट एज अ कंप्यूटर प्रोसेसर. यानी आपका कंप्यूटर सिस्टम का प्रोसेसर है वो, उसकी स्पीड और आपकी रैम की स्पीड है दोनों मैच नहीं करती. तो दोनों की स्पीड को मैच करवाने के लिए क्या होता है, दोनों के बीच में कैसे मेमोरी को प्लेस किया जाता है. तो रैम इज फास्टर देन सेकेंडरी मेमोरी बट नॉट एज फास्ट एज कंप्यूटर प्रोसेसर.
सो बिकॉज ऑफ रैम में सीपीयू में है स्लो डाउन, अगर आपकी रैम की स्पीड होगी वो स्लो होगी और आपका प्रोसेसर की स्पीड हाई होगी तो आपके कंप्यूटर सिस्टम को प्रॉपरली वर्क नहीं कर पाएगा, यानी आपके सीपीयू की स्पीड होगी वो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगी, स्लो हो जाएगी। तो सीपीयू की स्पीड को मेंटेन करने के लिए क्या होता है कि रैम और सीपीयू के बीच में क्या होता है कि एक्स्ट्रा मेमोरी लगाई जाती है जिसको हम बोलते हैं कैसे मेमोरी। इसमें क्या होता है कि जितने भी डेटा प्रोग्राम होते हैं जो हमने करंटली काम में लिए हैं या जो हम ओपन करने वाले हैं वो ऑटोमेटिकली क्या होते हैं कैसे मेमोरी में लोड हो जाते हैं, जिससे क्या होती है कैसे मेमोरी सीपीयू को डायरेक्टली रिस्पॉन्ड करती है जिससे आपके सीपीयू की स्पीड वो मेंटेन बनी रहती है। तो ये हम लोग लास्ट क्लास में यहाँ तक का स्टडी कर चुके हैं। अब हम नेक्स्ट स्टडी करते हैं सेकेंडरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी एज ए लिमिटेड स्टोरेज कैपेसिटी एंड इज ज्यादातर वोलेटाइल रैम और रोम। प्राइमरी मेमोरी क्या होती है, या तो वोलेटाइल होगी या नॉन वोलेटाइल होगी, मतलब रैम एंड रोम होंगे और उनकी जो स्टोरेज कैपेसिटी वो लिमिटेड है, यानी लिमिटेड डाटा को साइज के डेटा को सेव कर सकते हैं, उससे ज्यादा वो डेटा सेव नहीं कर सकते हैं। जैसे कंप्यूटर सिस्टम नीड एक्सिलरी और सेकेंडरी मेमोरी टू परमानेंट स्टोर द डेटा और इंस्ट्रक्शन फॉर फ्यूचर यूज, यानी हमें क्या होते हैं हमें कंप्यूटर सिस्टम में हमारे डाटा होते हैं वो फ्यूचर के लिए लॉन्ग टाइम पीरियड तक हमें सेव रखने और उनके डाटा की साइज भी क्या हो सकती है ज्यादा हो सकती है कम भी हो सकती है। तो फ्यूचर टाइम तक के लिए डाटा को सेव रखने के लिए हम लोग क्या करते हैं सेकेंडरी मेमोरी काम लेते हैं। तो सेकेंडरी मेमोरी इज नॉन वोलेटाइल। नॉन वोलेटाइल का मीनिंग हो गया है उसमें डेटा तब तक रिटेन रहेंगे जब तक यूजर उनको डिलीट नहीं करेगा, तब तक डेटा उसमें सेव रहेंगे चाहे कितना भी लॉन्ग टाइम पीरियड हो। इट इज स्लोअर एंड चीपर देन द प्राइमरी मेन मेमोरी, यानी क्या होती है ये स्लो है। स्लो होने का मतलब क्या होगा इसकी स्पीड बहुत स्लो रहेगी, यानी ये डायरेक्टली आपके सीपीयू को रिस्पॉन्ड नहीं कर पाएगी। तो इसमें से जब हम सेकेंडरी मेमोरी से जब भी डेटा को हम एक्सेस करेंगे तो वो डेटा कहाँ लोड होंगे कैसे मेमोरी होंगी और उसके बाद में कैसे वो डायरेक्टली रिस्पॉन्ड करेगी किसको सीपीयू के। बट इट कैन नॉट बी एक्सेस डायरेक्टली बाय द सीपीयू, इसको सीपीयू के द्वारा डायरेक्टली एक्सेस नहीं किया जा सकता, इसको हम क्या करेंगे कैसे मेमोरी की सहायता से ही एक्सेस करेंगे। कंटेंट ऑफ सेकेंडरी मेमोरी नीड टू बी फर्स्ट ब्रॉट इनटू द मेन मेमोरी फॉर द सीपीयू टू एक्सेस, यानी क्या होगा सेकेंडरी मेमोरी के जितने भी डेटा है उनको एक्सेस करने के लिए सबसे पहले उनको हम ट्रांसफर करेंगे फर्स्ट प्राइमरी मेमोरी में और उसके बाद में एक्सेस होंगे। अब क्या होता है हमारे कंप्यूटर सिस्टम में लगी हुई हार्ड डिस्क है, इसके एग्जाम्पल है हार्ड डिस्क हो गया, सीडी हो गया, डीवीडी हो गया, फ्लॉपी डिस्क हो गया, ये क्या सारे सेकेंडरी मेमोरी के एग्जाम्पल है। जब भी हम सेकेंडरी मेमोरी से कोई भी डेटा को एक्सेस करते हैं या आप कोई भी फाइल को ओपन कर रहे हो या उसमें कोई भी एडिटिंग कर रहे हो तो आपकी फाइल क्या होती है वहां से ट्रांसफर हो जाती है किसमें ऑटोमेटिकली प्राइमरी मेमोरी में और उसके बाद में प्राइमरी मेमोरी से कैसे मेमोरी में और कैसे मेमोरी से सीपीयू को रिस्पॉन्ड होती है, ये होता है इसका एक्सेस का प्रोसेसर। सेम क्या होगा जब हम डाटा सेव करेंगे, जब हम सेव या सेव एज ऑप्शन को जब हम क्लिक करते हैं तब क्या होता है हमारे सारे के सारे डाटा प्राइमरी मेमोरी से किसमें ट्रांसफर हो जाते हैं सेकेंडरी मेमोरी में ट्रांसफर हो जाते हैं, ये होती है सेकेंडरी मेमोरी। ओके उसके बाद नेक्स्ट है कंटिन्यू करते हैं हम अपनी क्लास को। There is some network problem, so please wait 5 minutes. Okay, student. तो हम लोग सेकेंडरी मेमोरी को स्टडी कर रहे थे। सेकेंडरी मेमोरी में क्या होता है डेटा परमानेंटली स्टोर होते हैं, ये क्या होती है नॉन वोलेटाइल मेमोरी होती है, आपकी जो प्राइमरी मेमोरी होगी या तो रैम होगी रोम होगी वो सारी क्या होती है वोलेटाइल नॉन वोलेटाइल भी होती है। जैसे रैम होती है वो वोलेटाइल है, रोम है वो नॉन वोलेटाइल है, लेकिन क्या होते हैं दोनों में लिमिटेड डेटा एक्सेस सेव कर सकते हैं, यानी लिमिटेड साइज के डेटा ही स्टोर होते हैं, इनकी कैपेसिटी है वो फिक्स है। लेकिन हमें क्या होते हैं लॉन्ग डेटा को लॉन्ग टाइम पीरियड के लिए और हमारे डेटा की साइज भी ज्यादा हो सकती है, इसलिए हम क्या करते हैं सेकेंडरी मेमोरी को काम लेते हैं। तो एग्जांपल ऑफ सेकेंडरी मेमोरी है हार्ड डिस्क हो गया, सीडी हो गया, डीवीडी हो गए, मेमोरी कार्ड हो गए, पेन ड्राइव हो गए। ओके उसके बाद में हम नेक्स्ट स्टडी करते हैं डेटा कैप्चरिंग स्टोरेज एंड रिट्रीवल, यानी हम डेटा कैसे कैप्चर का मतलब डेटा कैसे हम स्टोर करेंगे, कैसे इनपुट करेंगे, फिर उसके बाद में उनका स्टोरेज प्रोसेसर क्या होगा, फिर हम स्टोर करने के बाद में उसको रिट्रीव यानी उसका फ्यूचर एक्सेस कैसे कर सकते हैं। टू प्रोसेस द डेटा वी नीड टू फर्स्ट इनपुट और कैप्चर द डेटा, यानी डेटा को प्रोसेस करने के लिए सबसे पहले हमें डेटा को इनपुट करवाना होगा। दिस इज फॉलोड बाई इट्स स्टोरेज इन ए फाइल और डेटाबेस, यानी क्या होंगे जो डेटा हम कंप्यूटर सिस्टम में स्टोर करेंगे जो हम कंप्यूटर सिस्टम में एंटर करवाएंगे उनको सबसे पहले हमें क्या करना होगा स्टोर करना होगा यानी सेव करना होगा, यानी हमारे डेटा जैसे हमने एंटर करवा दिया एंटर करवाने के लिए सबसे पहले हम उनको सेव करेंगे, सेव करने के बाद में हम उस पर क्या करेंगे फ्यूचर प्रोसेसिंग वर्क है वो अप्लाई करेंगे।
When data is processed, it is first retrieved from the file database. जैसे आप डेटा पे कोई भी एप्लीकेशन लगा रहे हो या आप उनको कोई भी एक्सेस कर रहे हो, कोई भी अर्थमेटिक या लॉजिकल ऑपरेशन जब आप उसको परफॉर्म करना चाहते हो, तो उससे पहले क्या होगा, वो आपके डेटा जहाँ पे स्टोर है, जहाँ पे आपने सेव किए हैं प्राइमरी मेमोरी या सेकेंडरी मेमोरी में, जहाँ भी आपने स्टोर किए हैं वहाँ से इन डेटा को रिट्रीव किया जाएगा। रिट्रीव करने का मतलब फिर जो आपका सीपीयू है वो उनको वन बाय वन फेस करेगा और उन पर ऑपरेशन अप्लाई करेगा। तो पहले हम पढ़ते हैं डेटा कैप्चरिंग। इट इन्वॉल्व्स द प्रोसेस ऑफ गैदरिंग डेटा फ्रॉम द डिफरेंट सोर्सेज इन डिजिटल फॉर्म। यानी इसका मीनिंग क्या हो गया, ये एक ऐसा प्रोसेसर है जो डिफरेंट मेथड से, डिफरेंट मेथड का मतलब क्या, कीबोर्ड से भी इनपुट हो सकते हैं, माउथ से भी डेटा इनपुट हो सकते हैं, या स्कैनर के थ्रू आप जो भी डेटा इनपुट करो। इसका मतलब क्या हो गया, इट इन्वॉल्व द प्रोसेस ऑफ गैदरिंग डेटा फ्रॉम द डिफरेंट सोर्सेज इन डिजिटल फॉर्म। यानी डिफरेंट डिवाइसेज या डिफरेंट इनपुट डिवाइसेज की सहायता से डेटा को डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करना, डिजिटल फॉर्मेट में उनको स्टोर करना। डेटा में भी कैप्चर्ड यूजिंग कीबोर्ड, बारकोड रीडर, कीबोर्ड होता है उसे हम डेटा एंटर करवा सकते हैं। बारकोड रीडर आपने देखा होगा, आपकी पेन, पेंसिल, नोटबुक, इन पे सब पे क्या होता है, एक बारकोड लगा होता है, जैसे आपको इमेज में स्टोर रखा है। कैप्चरिंग डेटा यूजिंग बारकोड रीडर, इस तरीके से एक लाइन बनी होती है जिसको हम बोलते हैं बारकोड। इस बारकोड में क्या होता है, उस डेटा के बारे में या उस फाइल के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होती है। जैसे ये बारकोड अगर किसी नोटबुक या पेन पे लगा हो, इसका मतलब होगा इस नोटबुक को क्या, कब बनाया गया है, बनाने में कौन सी रॉ मटेरियल का यूज हुआ है, उसकी टोटल कॉस्ट कितनी थी, उसके बाद में इसको बनाने के बाद में कंपनी ने इसकी क्या रेट, डिस्ट्रीब्यूटर का कितना कमीशन, और कमीशन के बाद में इसको कस्टमर को किस रेट पे इसको सेल किया जाएगा, क्या इसका लाइफ टाइम पीरियड है, वो टोटल इन्फॉर्मेशन वो बारकोड में यानी कोडिंग फॉर्मेट में हम क्या कहते हैं, बारकोड पे लगा दी जाती है। रिमूव सेंसर ऑन अर्थ ऑर्बिटिक सैटेलाइट्स, सैटेलाइट्स क्या होते हैं, अर्थ पे मूवमेंट्स को काउंट करने के लिए, जैसे अर्थ पे क्या कहाँ पे क्या हो रहा है, कहाँ भूकंप आ गए, कहाँ आंधी आ रही है, क्या चेंजेस हो रहे हैं क्लाइमेट में, वो सारे क्या होते हैं, सैटेलाइट के थ्रू कैप्चर किए जाते हैं। तो ये क्या होते हैं, डेटा कैप्चरिंग प्रोसेसर होता है, डिफरेंट सोर्सेज के थ्रू हम डेटा को एक जगह कलेक्ट करना। उसके बाद में डेटा कलेक्ट करने के बाद में क्या होता है, डेटा को स्टोर किया जाता है। तो नेक्स्ट प्रोसेसर हम पढ़ते हैं डेटा स्टोरेज। इट इज द प्रोसेस ऑफ स्टोरिंग द कैप्चर डेटा फॉर प्रोसेसिंग लेटर। इसका मीनिंग क्या हो गया, डेटा को फ्यूचर रेफरेंस के लिए, फ्यूचर काम करने के लिए उनको स्टोर करना है, इस जगह उनको सेव करना। नाउ ए डेज डेटा इज बीइंग प्रोटेक्टेड एट वेरी हाई रेट एंड देयर फॉर डेटा स्टोरेज हैज बिकम ए चैलेंजिंग टास्क। यानी क्या होते हैं, आज के करंट युग में एंड प्रेजेंट टाइम पे हम लोग क्या कहते हैं, हाई अमाउंट ऑफ डेटा काम लेते हैं। यानी हम लोग क्या चाहते हैं, हमारे सारे काम होते हैं हम लोगों ने डिजिटल फॉर्म में ट्रांसफर करके। अगर किसी के पास में स्मार्टफोन है तो अपने सारे डेटा क्या कर रहा है, स्मार्टफोन में रखता है, अपने डॉक्यूमेंट्स भी रख रहा है, अपने अकाउंट्स डिटेल भी रख रहा है, अपने जितने भी ट्रांजेक्शन है उनको ऑनलाइन वो चेकिंग भी कर रहा है, हम लोग ऑनलाइन क्लासेस भी ले रहे हैं, अपने नोट्स भी सेव कर रहे हैं। तो सारे चीज़ें क्या होते हैं कि आज इन प्रेजेंट टाइम पे यूजर को डेटा की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, इसका मतलब उसके पास एक हाई स्टोरेज कैपेसिटी की भी रिक्वायरमेंट है। द डिक्रीज इन द कॉस्ट ऑफ डिजिटल स्टोरेज डिवाइसेज हैज हेल्प इन सिंप्लीफाइंग दिस टास्क। यानी इसका मतलब जो हम डिजिटल डिवाइस काम ले रहे हैं, जैसे जैसे डिजिटल डिवाइसेज के यूज भी बढ़ता जा रहा है, उसी वजह से उनकी डिवाइसेज की क्या होगी, कॉस्ट भी कम होती जा रही है। तो कॉस्ट कम होने के कारण हर यूजर क्या कर रहा है, अपने सारे डेटा वो डिजिटल फॉर्मेट में अपने पास के स्टोर कर रहा है। डेटा कीप्स इन इंक्रीजिंग विद टाइम, टाइम टू टाइम होते हैं वो हर पर्सन के डेटा वो इंक्रीज हो रहे हैं। Hence the storage devices also required to be upgraded periodically. यानी आपके जो storage devices को आपको time to time upgrade करना होगा। Time to time upgrade का मतलब हो गया, जैसे आपने अगर 2GB का मेमोरी कार्ड आप काम ले रहे हो, जैसे आपका 2GB मेमोरी कार्ड फुल होगा, इसका मतलब आपको एक्स्ट्रा स्टोरेज स्पेस की रिक्वायरमेंट होगी। तो आप क्या करोगे, उसे हाई स्टोरेज डिवाइस आप परचेज करोगे, उससे ज़्यादा आप स्टोरेज कैपेसिटी का मेमोरी कार्ड वो परचेज करोगे। हमेशा प्लीज अपने आप को म्यूट कर लीजिए, अगर आपको कुछ पूछना हो तो आप अपने आप को अनम्यूट कीजिए, अदरवाइज अपने आप को म्यूट ही रखिए, ओके, क्योंकि आपका साउंड आ रहा है बीच में। ओके, थैंक यू। तो जैसे टाइम इंक्रीज हो रहा है, वैसे वैसे हमें क्या करना है कि डेटा स्टोरेज कैपेसिटी है हमारी लगातार इंक्रीज हो रही है। पहले हमारे पास में एक मोबाइल फोन था, जैसे 2GB रैम और 8GB रोम का था। अब 8GB रोम के हमारे पास मोबाइल फोन वो कम पड़ने लगे, क्योंकि हमारे डेटा इतने ज़्यादा हो गए कि हम उन्हें स्टोर नहीं कर पा रहे। तो हम लोग क्या करते हैं कि अपने डेटा स्टोरेज के लिए एक नई डिवाइस परचेज कर लिया, 4GB रैम, 16GB रोम, तो ये हम लोग स्टोर कर सकते हैं। असिस्टेंट प्लीज वेट वन मिनट। क्लास डेटा प्रोसेसिंग की डेटा को कैसे सेव करते हैं, तो हम लोग यहाँ पे स्टडी कर रहे थे। जैसे जैसे हमारी फ्यूचर रिक्वायरमेंट इंक्रीज होते जाते हैं, उससे जैसे हमें क्या करना, स्टोरेज कैपेसिटी भी इंक्रीज होती जा रही है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, अपने डिवाइस को अपग्रेड करना होगा। अपग्रेड का मतलब हो गया, या तो अपने डिवाइस में जो सेकेंडरी स्टोरेज काम ले रहे हो उसको चेंज कर लो, या आप अपने डिवाइस को कम्प्लीटली भी चेंज कर सकते हैं।
computer help in processing data efficiently. And the cost, hardware and software setup, the data server as well as maintenance is high. And जैसे जैसे क्या होगा, आपकी requirement increase होगी, वैसे वैसे आपकी cost भी increase होगी, क्योंकि अगर आपके data increase हो रहे हैं, आपको high storage capacity requirement होगी, तो आप या तो अपने device को upgrade करोगे, तो device को upgrade करोगे या फिर उसके बाद में आपको क्या करना होगा, just wait. तो कंटिन्यू करें, हम लोग स्टडी कर रहे थे डेटा स्टोरेज का. तो जैसे जैसे आपकी रिक्वायरमेंट इंक्रीज होगी, वैसे वैसे आपको अपने डिवाइस को भी अपग्रेड करना होगा, जिससे आपकी क्या होगी, डिवाइस कॉस्ट भी इंक्रीज होगी. नेक्स्ट हम पढ़ते हैं डेटा रिट्रीवल. अब हम लोगों ने क्या किया, डेटा कैप्चर कर लिया और उनको स्टोर भी कर लिया. अब हमें क्या करना है, प्रोसेस करना है. तो प्रोसेस करने के लिए हम क्या करेंगे, जहाँ पे हमारे डेटा सेव है वहां से हम डेटा को वन बाय वन रिट्रीव करेंगे. इट इन्वॉल्व फेचिंग डेटा फ्रॉम द स्टोरेज डिवाइस. फेचिंग डेटा मतलब हो गया आपकी जो स्टोरेज डिवाइस है, वन बाय वन डेटा को एक्सेस किया जाएगा. किसके द्वारा, आपके कंप्यूटर के सीपीयू के द्वारा, या अपने जो डिजिटल डिवाइस है उसमें लगे हुए सीपीयू के द्वारा उसको एक्सेस किया जाएगा वन बाय वन, और उस पर प्रोसेस परफॉर्म किए जाएंगे. फॉर इट्स प्रोसेसिंग एज पर द यूजर रिक्वायरमेंट, जैसे आपके रिक्वायरमेंट उसके अकॉर्डिंग को प्रोसेस करेगा. रिक्वायरमेंट का मतलब आपने किस टाइप का डेटा इनपुट करवाया, उस डेटा पे क्या ऑपरेशन आप परफॉर्म करना चाहते हो, वो ऑपरेशन परफॉर्म होगा. एज डेटाबेस ग्रो द चैलेंजेस इन्वॉल्व्स इन सर्च एंड रिट्रीवल ऑफ डेटा इज एक्सेप्टेबल टाइम एंड ऑल्सो इंक्रीज. यानी क्या होता है, जैसे बहुत बिग ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, उनमें क्या होते हैं, लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा होते हैं. तो लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को स्टोर करने के लिए बहुत या तो लार्ज अमाउंट ऑफ स्टोरेज डिवाइस काम में लेंगे, या वो एक डेटाबेस काम लेते हैं. तो उनमें से डेटा को सर्च करना भी एक डिफिकल्ट वर्क होता है. यानी आप किसी एक पर्टिकुलर पर्सन के, जैसे एक ऑर्गेनाइजेशन है, कोई कंपनी है, उसमें लाखों एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं, और उन लाखों एम्प्लॉयज में से आपको किसी सिंगल एम्प्लॉय के डेटा को देखना है कि उस एम्प्लॉयज का नेम क्या है, उसका एड्रेस क्या है, उसकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, उसके फादर्स नेम क्या है, उसको कितना एक्सपीरियंस है, उसको क्या क्वालिफिकेशन है, वो कंपनी में कितने टाइम से काम कर रहे. तो सारे डेटा आपको उसके क्या चाहिए, एक आपको एक वन प्लस रिक्वायरमेंट है. यानी आपको सारे डेटा एक जगह रिक्वायरमेंट होती है. तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, उन हजारों एम्प्लॉय या लाखों एम्प्लॉय में से उसे एक एम्प्लॉय के डेटा को सर्च करना है, वो भी एक डिफिकल्ट काम होता है. तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, डेटाबेस काम लेते हैं. डेटाबेस में डिफरेंट टाइप की क्वेरी लैंग्वेज हम लोग काम में लेंगे. एसक्यूएल होती है, जो कि मेन इंपॉर्टेंट लैंग्वेज है, जो हम लोग आपकी 11th क्लास के लास्ट में स्टडी करेंगे. तो क्या होता है कि डेटा रिट्रीवल का प्रोसेस का मीनिंग होगा, अगर आपके डेटा वो लार्ज अमाउंट में है, तो उसमें आपको सर्च करने की रिक्वायरमेंट होगी. तो क्या होती है, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर होता है यूजर के लिए. तो ये था डेटा रिट्रीवल स्टोरेज, ओके, और कैप्चरिंग ऑफ डेटा. कैप्चरिंग ऑफ डेटा में सबसे पहले हम क्या करें, डिजिटल डिवाइसेज के थ्रू डेटा को कैप्चर करेंगे डिजिटल फॉर्मेट में. फिर उसके बाद में हम उसको स्टोरेज डिवाइसेज में, आपके सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस में उसको सेव करेंगे. सेव करने के बाद में हम उसमें ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं. नेक्स्ट हम पढ़ते हैं डेटा डिलीशन एंड रिकवरी. उसके बाद में क्या होता है, हमारे सिस्टम में या हमारे डिवाइस में कुछ ऐसे डेटा होते हैं जिनके हमें फ्यूचर रिक्वायरमेंट नहीं है, तो हम उसको डिलीट भी कर सकते हैं. और उसके बाद में क्या होता है कि हमारे डिवाइसेज में का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर क्या है कि हमारे डिवाइस कभी भी क्रैश हो सकते हैं. जैसे आपने अपने एंड्रॉइड मोबाइल फोन या स्मार्टफोन में कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल किया है, किसी वजह से आपका स्मार्टफोन प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है, तो आप उसको फॉर्मेटिंग भी करना पड़ सकता है, उसका सॉफ्टवेयर अपग्रेड भी करना पड़ सकता है. तो उस कंडीशन में हम ये चाहते हैं कि हमारे डेटा वो सेफ रहे. तो सेफ करने के लिए हम उसको कैसे सेफ रख सकते हैं, वो सारी मैकेनिज्म यहाँ स्टडी करने वाले हैं. तो वन ऑफ द बिगेस्ट थैट एसोसिएट विद द डिजिटल डेटा इज डिलीशन. यानी क्या होता है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है डिजिटल डेटा के साथ में, कि डेटा डिलीट हो सकते हैं किसी भी कारण से, हो सकते हैं आपके सिस्टम में वायरस की वजह से हो सकते हैं, यूजर के अनवांटेड एक्सेस के थ्रू हो सकते हैं. यानी आप करना कुछ और चाहते थे लेकिन आपसे डिलीट बटन प्रेस हो गया, या आपने उनको बाय मिस्टेक लिए डिलीट कर दिया. तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है. द स्टोरेज डिवाइसेज कैन मैन्युफैक्चर और क्रैश डाउन. या हो सकता है आपकी जो स्टोरेज डिवाइस है, आपका मेमोरी कार्ड है या आपकी हार्ड डिस्क है, वो कभी भी क्रैश हो सकती है, प्रॉब्लम वर्क नहीं करे, उसमें किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो जाए. तो उस कंडीशन में क्या होगा, दिस स्टोरेज डिवाइस कैन मैन्युफैक्चर और क्रैश डाउन रिजल्टिंग इन द डिलीशन ऑफ स्टोरेज डेटा. यानी अगर आपके स्टोरेज डिवाइस है वो क्रैश हो गई है, खराब हो गई है, प्रॉपरली वर्क नहीं कर रही, इसका मतलब आपके डेटा डिलीट हो गए. यूजर कैन एक्सीडेंटली इरेज डेटा फ्रॉम द स्टोरेज डिवाइस. हो सकता है कि आपसे एक्सीडेंटली या बाई मिस्टेक आपसे डिलीट बटन प्रेस हो गया और आपने ध्यान नहीं दिया, और इस मिस्टेक से वो डिलीट भी हो सकते हैं. फॉर ए हैकर मॉलवेयर कैन डिलीट द डिजिटल डेटा इमीडिएटली. आपके सिस्टम में कोई वायरस आ गए या किसी ने आपके डिवाइसेस को हैक कर लिया, और हैक करने के बाद में उसने आपके सिस्टम से डेटा डिलीट कर दिया. तो आपके जब डेटा डिलीट हो गया, इसका मतलब वो स्टोरेज डिवाइस आपके लिए किसी काम की नहीं है. यानी आप ये चाहते हो कि मेरे डेटा सेफ रहे, तो सेफ रखने के लिए हम क्या करेंगे, उसको बैकअप लेंगे उसका. तो हम कैसे करते हैं, हम नेक्स्ट स्टडी करते हैं. डिलीटिंग डिजिटल स्टोरेज डेटा मीन्स चेंजिंग द डिटेल्स ऑफ डेटा एट ए बिट लेवल. यानी किसी भी डेटा को अगर आप अपने डिजिटल डिवाइस, चाहे आपका पीसी हो, चाहे आपका लैपटॉप हो, चाहे आपका स्मार्टफोन, अगर वहां से आपने डिलीट कर दिया, इसका मतलब हो गया उस डेटा में चेंजेस हो गए. चेंजेस का मतलब हो गया वो डेटा आपके डिवाइस से रिमूव हो गए, और वो जाके कहाँ पे सेव होते हैं, या तो आपके रिसाइकल बिन में होंगे, या आपके वो कहीं सेव आपने कर रखे हैं, तो ठीक है, अदरवाइज वो रिसाइकल बिन में चले जाते हैं. इसका मतलब उसकी लोकेशन चेंज हो गई,
लोकेशन चेंज का मतलब डेटा का एक मॉडिफिकेशन चेंज हो गया, यानी आपने डेटा को मॉडिफाई कर दिया। विच कैन वेरी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस, ये एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होता है। देयरफॉर व्हेन डेटा इज सिंपली डिलीटेड इट एड्रेस एंट्री इज मार्क्ड एज फ्री एंड दैट मस्ट स्पेस इज शोन एज एम्प्टी टू द यूजर विदाउट एक्चुअली डिलीटिंग द डेटा। यानी आपने क्या किया, सिर्फ सिंपली डेटा को कीबोर्ड से या कीबोर्ड से आपने सिंपली डिलीट किया, तो वो क्या होते हैं, वो डेटा आपके कहाँ ट्रांसफर हो जाएंगे, रिसाइकल बिन में हो जाएंगे। रिसाइकल बिन का मतलब हो गया उस डेटा की मेमोरी लोकेशन चेंज हो गई, बाकी डेटा अभी भी आपके सिस्टम में रिटेन है, आप वहां से उनको रिट्रीव कर सकते हो। ये तो होता है जब आपके डेटा ओनली डिलीट हुए। डिलीट का आप देखो दो चीजें होती हैं, डिलीट और ड्रॉप। डिलीट में क्या होता है कि सिर्फ डेटा का डेटा डिलीट होते हैं, वो जाके कहाँ ट्रांसफर हो जाते हैं, आपके रिसाइकल बिन में ट्रांसफर हो जाते हैं। लेकिन अगर आप उनको ड्रॉप कर देते हो, ड्रॉप का मतलब हो गया वो डेटा और उसका जो कंप्लीट स्ट्रक्चर है, जो फॉर्मेट है, वो आपके सिस्टम से कम्प्लीटली परमानेंटली डिलीट हो जाता है। उसके बाद में वो डेटा आपको कभी भी रिट्रीव नहीं हो पाएगा। तो पहली कंडीशन में जब आपने डेटा को सिंपली डिलीट किया है, तो इसका मतलब उसकी लोकेशन चेंज होगी, लोकेशन कहाँ चलेगी, उसकी रिसाइकल बिन में चलेगी, और वहां से आप डेटा को वापस से रिस्टोर कर सकते हो। इन केस डेटा गेट्स डिलीटेड एक्सीडेंटली और क्रप्टेड, दे अराइज ए नीड टू रिकवर द डेटा। यानी आपके डेटा डिलीट हो गए तो आप उनको रिकवर करना है। रिकवरी ऑफ द डेटा इज पॉसिबल ओनली इफ द कंटेंट्स मेमोरी स्पेस मार्क्ड एज ए डिलीट। यानी अगर आपने आप डेटा को रिकवर करना चाहते हो तो आपके डेटा उसी कंडीशन में रिकवर होंगे जब आपको आपने उनको सिर्फ ओनली डिलीट किया है। यानी कीबोर्ड से जब आपने डिलीट बटन प्रेस किया, उसी कंडीशन में आपके डेटा क्या होंगे, रिकवर होंगे। यानी वो कहाँ ट्रांसफर हो गए, आपके रिसाइकल बिन में हो गए, वहां से हम उसको रिस्टोर भी कर सकते हैं। ओके, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे होता है। ओके स्टूडेंट्स, वेट वेट, ओके स्टूडेंट, आपको स्क्रीन से हो रही है। अब मैं क्या करता हूँ, जस्ट वेट, स्टूडेंट जब हम क्या करेंगे, अपने डेस्कटॉप से किसी भी डेटा को डिलीट करेंगे तो वो डायरेक्टली हमारा ट्रांसफर हो जाएगा किसमें, रिसाइकल बिन में, और रिसाइकल बिन में जाके हम उसको वापस से रिस्टोर कर सकते हैं। तो पहली कंडीशन क्या हो गई, जब आपने ओनली डिलीट किया तब आप उनको रिकवर कर सकते हो। डेटा रिकवरी जो प्रोसेस ऑफ रिट्रीविंग डेटा करप्टेड डेटा एंड लॉस्ट डेटा फ्रॉम द सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस, आपके सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस से डेटा डिलीट हो गए, करप्ट हो गए, तो उनको वहां से हम क्या करते हैं, रिसाइकल बिन से रिस्टोर कर सकते हैं। देर आर एक्चुअली टू सिक्योरिटी कंसर्न एसोसिएटेड विद डेटा। वन इज डिलीशन बाय द सम अनऑथराइज पर्सन और सॉफ्टवेयर। कई बार क्या होते हैं कि कुछ अनऑथराइज, अनऑथराइज पर्सन का मतलब हो गया ऐसे पर्सन हो गए जिनको आपने अपने सिस्टम पे काम करने की परमिशन नहीं दी है, उन्होंने आपका पासवर्ड चुरा लिया है, या उन्होंने आपका पैटर्न चुरा लिया और उस पैटर्न के थ्रू उन्होंने आपके डिवाइस को अनलॉक करके और उसमें से डेटा को डिलीट कर दिए। सेकेंड कंडीशन क्या होती है कि आपने कुछ ऐसा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दिया जिसके साथ कोई वायरस फाइल आ गई और उस वायरस फाइल ने आपके सिस्टम से डेटा को डिलीट करना स्टार्ट कर दिया। दिस कंसर्न कैन बी अवॉइडेड बाय लिमिटिंग एक्सेस टू द कंप्यूटर सिस्टम। लिमिटेड एक्सेस टू द कंप्यूटर सिस्टम का मतलब है आपका अगर पास में पर्सनल पीसी या डेस्कटॉप है तो आप क्या कर सकते हैं, अपने पर्सनल पीसी या डेस्कटॉप को पासवर्ड प्रोटेक्ट रखो, या आजकल टू वे सिक्योरिटी सिस्टम आता है जैसे बायोमेट्रिक हो गया, फिंगरप्रिंट हो गया, फेस लॉक हो गया, जिससे आप क्या करो अपने सिस्टम को सिक्योर रखो। सेकेंड कंडीशन है These concerns can be avoided by limiting access to the computer system and using password for the user account and files. आप क्या कर सकते हो, अपने कंप्यूटर सिस्टम को पासवर्ड से लॉक कर सकते हो, या अपनी अलग अलग फाइल है जो आपकी इंपॉर्टेंट फाइल है, आप चाहते हो कि इसको कोई भी एक्सेस नहीं करे, तो आप उन फाइलों को भी क्या कर सकते हो, अलग से पासवर्ड लॉक के थ्रू लॉक कर सकते हो। पॉसिबल, देर इज ऑल्सो एन ऑप्शन फॉर इंक्रिप्टिंग फाइल टू द प्रोटेक्ट देम फ्रॉम अनवांटेड मॉडिफिकेशन। नेक्स्ट क्या फीचर क्या होता है कि आप अपनी फाइलों को इनक्रिप्ट कर दो। यानी अगर आपके सिस्टम में विंडो 7 है या विंडो 7 विंडो 8 या